हे गैस, मेरा में नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A12 के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लिए चुका। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप आगे देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है फ्रीक्वेंसीज वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम कंट्रोल कर पाते। इसी तरीके से अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस स्टेप देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।